नमस्कार दोस्तों, सुरुचि एवं किचन में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे सेब की छिलकों की चटनी। कई घरों में सेब खाते समय उसको छिलकों को फेंक दिया जाता है, लेकिन सेब के छिलकों में बहुत सारे पौष्टिक तत्व होते हैं, जैसे बहुत सारा फाइबर होता है, कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस, आयरन जैसे पौष्टिक तत्व होते हैं। तो चलिए देखते हैं सेब की छिलकों की चटनी। सेब के छिलकों की चटनी बनाने के लिए हम लेंगे सेब के छिलके। यहाँ पे मैंने 2 कटोरी सेब के छिलके निकाल के लिए है। इसे मैंने नमक के पानी में भिगो के रखा है ताकि उसका कलर चेंज न हो। साबुत धनिया, करी पत्ता, काली मिर्च, लौंग, लाल मिर्च पाउडर, राई, काला मसाला, अदरक, लाल मिर्च, भुने हुए जीरा का पाउडर लिया है, जीरा, नमक, एक नींबू लेंगे, टोमेटो के मैंने पीसेस कर लिए हैं, यहाँ पे मैंने 2 टोमेटो लिए हैं, हींग, चीनी लेंगे, तेल लेंगे 2 चम्मच। सबसे पहले हम छिलकों और बाकी सभी चीज़ों को मिक्सर में से पीस लेते हैं। मिक्सर जार में सबसे पहले हम डाल देंगे सेब के छिलके, टोमेटो को डाल देते हैं, लाल मिर्च डाल रही हूँ। यहाँ पे मैंने 3 लाल मिर्च के बारीक पीसेस कर लिए हैं। साबुत धनिया डाल देंगे आधा चम्मच। काली मिर्च मैंने 4 डाल दी है। लौंग भी डाल दी है 2-3। यहाँ पे मैंने अदरक के बारीक बारीक पीसेस कर लिए हैं। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। अभी सभी चीज़ों को मिक्सर में से बारीक पीस लेते हैं। अभी ये अच्छे से बारीक पीस कर रेडी है, देख लेते हैं। ये अच्छे से बन चुका है, इसका कलर भी अच्छा आया है। अब इसे एक बाउल में निकाल के लेते हैं। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे काला मसाला। मैं यहाँ पे थोड़ा सा काला मसाला ऐड कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप और थोड़ा ऐड कर दीजिए। अब इसमें डाल देते हैं जीरा पाउडर 1 चम्मच। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके लेते हैं। चीनी डाल देंगे 1 चम्मच। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करके लेते हैं। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे नींबू का रस। यहाँ पे मैंने आधे नींबू का रस ऐड कर दिया है। तेल को गर्म होने के लिए गैस पर रख देते हैं। तेल को गर्म करने के लिए मैंने गैस पर तेल रख दिया है। अब तेल गर्म हो चुका है, उसमें डाल देते हैं राई, जीरा भी डाल देंगे, करी पत्ता डाल देते हैं और इसे मिक्स करके लेते हैं। गैस को बंद करके इसे नीचे उतार के लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा हींग। अभी इसी में थोड़ा सा नमक डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके लेते हैं। अभी तड़के को डाल देते हैं चटनी पर। इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे। तैयार है हमारी सेब की छिलकों की चटनी। आपको यह रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।